डॉल्फिन जैसा क्यूट जानवर इतना हरामी भी हो सकता है। सबसे पहले डॉल्फिन दूसरे जानवरों को सिर्फ मजे लेने के लिए मार देती है। जैसा कि मासूम पोर्पोइस साइंटिस्ट भी पता नहीं लगा पाए कि जब डॉल्फिन पोर्पोइस को खाती है तो मारती क्यों है। और तो और डॉल्फिन नशा भी करती हैं। जब इन्हें कोई जहरीली पफर फिश मिलती है तो पहले तो ये उसका फुटबॉल बनाकर कैचम कैच खेलती हैं। उसके बाद उसे थोड़ा सा चबाकर थूक देती हैं, जिससे पफर फिश का थोड़ा सा जहर भी डॉल्फिन के अंदर जाता है और ये नशे में धुत हो जाती हैं। और सबसे खतरनाक चीज ये है कि मेल डॉल्फिन फीमेल्स के साथ जबरदस्ती करते हैं।